एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबकी अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो एक छोटा सा कफिंग चैलेंज का वीडियो हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं, क्योंकि आप लोग पसंद करते हो यार, आप लोग बहुत ज़्यादा प्यार देते हो कफिंग चैलेंज के लिए। रियल कफिंग तो अभी नहीं हो रहा है, सच में ये फेक ही कर रहे हैं हम, पर हम आप लोगों का रिक्वेस्ट रखने की कोशिश करते हैं, क्योंकि रियल कफिंग तो तभी होगा ना जब मुझे सर्दी जुकाम होगा। इसको उतार देते हैं।